हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ मारुति सुजुकी ग्रैंड विटारा सीएनजी के बारे में, जो कि नेक्स्ट मंथ ऑफिशियली लॉन्च होने वाली है। तो फ्रेंड्स, जो मारुति सुजुकी ब्रांड है वो अपनी ग्रैंड विटारा सीएनजी है उसको इंडियन मार्केट में ऑफिशियली दिसंबर 2022 यानी कि नेक्स्ट मंथ जो है वो लॉन्च करने वाली है। और फ्रेंड, इसके अंदर हमें 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है। और फ्रेंड, ये जो फर्स्ट मारुति मॉडल है जो कि हमें पेट्रोल स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड एंड सीएनजी ऑप्शन ऐसे तीनों ही वेरिएंट में देखने को मिलने वाला है। और फ्रेंड, इसका जो बुकिंग है वो भी जल्दी स्टार्ट होने वाला है। तो फ्रेंड, इसके अंदर हमें सेम इंजन देखने को मिलने वाला है, बट फ्रेंड इसके अंदर हमें 88 bhp का पावर आउटपुट देखने को मिलने वाला है। साथ ही में 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स ही जो है वो हमें अवेलेबल देखने को मिलने वाला है। और फिर अगर बात की जाए इसकी माइलेज के बारे में, तो फ्रेंड इसके अंदर हमें 26.10 किलोमीटर पर केजी की माइलेज यानी कि फ्यूल एफिशिएंसी है वो हमें देखने को मिलने वाली है। तो फ्रेंड, अगर बात की जाए इसकी प्राइसिंग के बारे में, तो फ्रेंड ये हमें पेट्रोल मॉडल से एंड माइल हाइब्रिड मॉडल से 75 to 95,000 जितनी प्रीमियम प्राइसिंग के साथ देखने को मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। तो फ्रेंड, इसी तरह से हमारे न्यू इन्फॉर्मेटिव एंड ऑटोमोटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें, ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द आए। और फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।